श्री कृष्ण जी के 5 ऐसे गाने जिसे सुनने के बाद एक अलग ही सुकून मिलता है। और नंबर 1 वाला तो पूछो मत, क्योंकि ये सॉन्ग्स तो पूरा इंडिया का फेवरेट है, क्योंकि हर कोई इसे सुनता है। लेकिन उससे पहले लाइक करो अगर आप भी भगवान को मानते हो, तो नंबर 5 पर है मेरा आपकी कृपा से। दुनिया में होंगे लाखों तेरे जैसा। नंबर 4 पर है काली कमली बाला। काली कमली वाला मेरा यार है। नंबर 3 पर है वो कृष्णा है। जिसकी दीवानी ब्रिज की हर बाला वो किसना है। नंबर 2 पर है किशोरी कुछ